Welcome back students to standard 9th maths chapter 2 polynomials, and we are into the 18th session children now, and we are near to complete this chapter. All right, but as I said in the previous session, factorization of cubic polynomial or polynomial with degree 3 or more, it's not everybody's cup of tea. You need a lot of practice. So this particular session I have kept for practice of those sums, those polynomials, okay, whose degree are 3 or more, okay. We'll see very calmly this time. We won't hurry up, okay, because this session is only for the factorization of cubic and biquadratic polynomial, which are polynomials with degree 3 and 4, okay. I had given you for homework, right? This 12 sums. Some of them I have picked up and I'm going to do the same in this session. All right? Okay. The very first one is 2x cubed minus 3x squared minus 17x plus 30. Children, suppose, okay, this is P of x. First, we'll write that dividend polynomial. All generally we write P of x, and that is 2x cubed minus 3x square minus 17x plus 30. Right, children, forget x plus 1 and x minus 1 is a factor. All right, wo yaha factor hai ya nahi wo nahi dekhte hai, to kaise pata chalega? Because at least for a cubic polynomial, at least one factor you should know, then only your work is going to proceed. Okay? Tabhi aap aage badh sakte hai. To kaun sa factor hai? Wo janne ke liye, we'll see heat and trial method. Heat and trial method. Or it's also called trial and error method. You try, you get error, you try again. Again error, you try again till you keep on trying till you succeed. Alright children? So let's see that. For that, what you have to do? Coefficient, leading coefficient and constant term, you have to multiply them. 2 into 30, that is 60. Correct? Now you obtain all the factors of 60. I'll write the pairs of factors first. 160 is a, 230 is a, 320 is a, 415 is a, 610 za, that's it. 512 za and 610 za. So which are the factors? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 12, then 15, 20, 30 and 60. Alright, from there you pick up only the prime ones first. This I am leaving it. क्योंकि इसके लिए तो shortcut trick है. 2, 3, yeah, then you can try 4 also. Actually, you have to try one by one in ascending order. Okay. So, I am going to put x equal to 2. So, what is P of 2? 2 into 2 cube minus 3 into 2 square minus 17 into 2 plus 30. That gives me 2 cube 8, 8 2s are 16, minus 4 3s are 12, minus 34, plus 30, 30 and 16, plus 46, 34 and 12, minus 46, that is equal to 0. Children, P of 2 equal to 0. So, ye plus 2 hai, to minus 2 likho. Aur uske aage jo variable hai hamara x. Or you write x first. Aur isko रेशनल नंबर फॉर्म में लिख दो. ये जो कोएफिशिएंट ऑफ एक्स है वो ये कांस्टेंट है 1, और इसका अपोजिट प्लस 2 का अपोजिट माइनस 2, दैट यू राइट हियर. सो एक्स माइनस 2 इज अ फैक्टर. इफ पी ऑफ 2 इक्वल टू 0, दैट मींस द रिमाइंडर इज 0, देन एक्स माइनस 2 इज अ फैक्टर. पहले में ही आ गया. इफ यू डोंट गेट, दैट इज एरर. यू हैव टू ट्राई विद माइनस 2. Plus 2, minus 2, plus 3, minus 3, plus 4, minus 4, plus 5, minus 5, plus 6, minus 6, plus 7,
प्लस 10 माइनस 10, ऐसे एक के बाद एक ट्राई करना पड़ेगा सारे, ये सारे में से एक भी नहीं आया तो उसका मतलब कि इसके आगे कोई फैक्टर है ही नहीं, उसका देयर इज नो फैक्टर ऑफ दैट, एंड इफ देयर इज एनी वन ऑफ दिस फैक्टर देन यू विल गेट दैट रिमाइंडर जीरो फॉर एनी वैल्यू ऑफ एक्स दैट यू पिक अप फ्रॉम हियर. इज दैट क्लियर चिल्ड्रन? तो ऐसे ट्राई करना है. तो यहां तो फर्स्ट ट्रायल में ही पास हो गया तो अच्छी बात है. या तो कभी तो सपोज के फाइव हो तो हमने प्लस टू माइनस टू ट्राई किया, प्लस थ्री माइनस थ्री ट्राई किया, प्लस फोर माइनस फोर ट्राई किया, ऐसा एक किया ट्रायल. वैसे सिक्स ट्रायल्स करने के बाद सेवंथ ट्रायल में प्लस फाइव किया, वो भी नहीं आया, माइनस फाइव आया. पी ऑफ माइनस फाइव इक्वल टू जीरो. ओके, तो दिस इज वेरी वेरी टाइम कंज्यूमिंग मेथड एंड इट कंज्यूम्स लॉट ऑफ एनर्जी एज वेल. बट एज आई सेड, बाय डिफॉल्ट प्लस वन, एक्स प्लस वन या एक्स माइनस वन इज गोइंग टू बी अ फैक्टर ऑफ दिस पॉलिनोमियल. सो आपको एक फैक्टर पता चल जाएगा तो आपकी गाड़ी दौड़ने लगेगी. डू अंडरस्टैंड? ओके. लेकिन व्हेन एक्स प्लस वन और एक्स माइनस वन इज नॉट अ फैक्टर, दिस इज हाउ यू विल हैव टू डू. ओके, बट एज आई सेड, बाय डिफॉल्ट यू विल हैव एक्स प्लस वन और एक्स माइनस वन एज वन ऑफ द फैक्टर. या एक्स माइनस टू इज अ फैक्टर, सो यू कैन स्टार्ट विद एक्स माइनस टू इफ यू वॉन्ट, यू कैन स्टार्ट विद दैट, बट फर्स्ट यू चेक वेदर एक्स प्लस वन और एक्स माइनस वन इज अ फैक्टर और नॉट. तो उसका बड़ा आसान तरीका है, एक्स क्यूब, एक्स स्क्वेर, एक्स एंड कॉन्स्टेंट, ऐसे लिख लो और उसके नीचे कोएफिशिएंट्स लिख लो, 2, माइनस 3, माइनस 17 एंड प्लस 30. सबका सम करो पहले, एड एवरीथिंग, तो व्हाट यू गेट, दिस इज प्लस 32 एंड दिस इज माइनस 20, सो यू विल गेट प्लस 12. सो एक्स माइनस 1 इज नॉट अ फैक्टर, सम इट इज नॉट इक्वल टू 0, सम इज नॉट इक्वल टू 0, सो एक्स माइनस 1 इज नॉट अ फैक्टर. अब क्या करना होगा, ये डिग्री 3 है, दिस इज डिग्री 3, फिर एक छोड़ दो डिग्री 1, सो ये ऑड कोएफिशिएंट्स वाले टर्म का कोएफिशिएंट 2 है और माइनस 17 है. ऑलराइट, ओके, सो इसका टोटल कीजिए, व्हाट इज दैट चिल्ड्रन, माइनस 19 है ना, सॉरी माइनस 15, दिस इज माइनस 15. और ये इवन, जो इवन डिग्री वाले टर्म्स है, कॉन्स्टेंट को इवन लेते हैं, उसका सम कीजिए, व्हाट यू आर गेटिंग, प्लस 27. ओ माय गुडनेस, द वेरी फर्स्ट वन. सो ये भी इक्वल नहीं है, नॉट इक्वल, सो एक्स प्लस वन इज ऑल्सो नॉट अ फैक्टर, सो नाइदर एक्स प्लस वन नो एक्स माइनस वन इज अ फैक्टर. थैंक गॉड मैंने बताया वो ट्रायल एंड एरर मेथड जिसमें हमको डायरेक्ट मिल गया क्या, x माइनस टू इज अ फैक्टर. ऑल राइट, सो द वेरी फर्स्ट केस, नाइदर x प्लस वन नो x माइनस वन इज अ फैक्टर, सो वी हैव टू ट्राई. मैंने ट्रिक बताया कैसे ट्राई करना है, प्रोडक्ट ढूंढो 60, उसके सारे फैक्टर्स ढूंढो. ये वन को ट्राई मत करो क्योंकि प्लस वन माइनस वन के लिए आसान सा ट्रिक है जो हमने ये कर लिया. अब प्लस टू माइनस टू ट्राई करेंगे तो पी ऑफ प्लस टू जीरो आ ही गया, सो एक्स माइनस टू इज अ फैक्टर. करेक्ट चिल्ड्रन? सो हम अब डिवाइड करेंगे, हम यहां लिखेंगे हियर पी ऑफ टू इज इक्वल टू जीरो, देयरफॉर एक्स माइनस टू इज अ फैक्टर ऑफ पी ऑफ एक्स. सो नाउ लेट अस डिवाइड. ओके, द डिविडेंड पॉलिनोमियल इज 2x cube minus 3x square minus 17x plus 30. Observe that dividend polynomial, 4 terms, they are in descending order of power and not a single term is missing. Alright, and the divisor, we are going to take x minus 2. Since x minus 2 is a factor, aapko remainder 0 milne wala hai. Now, first term, 2x cube divide by first term x. So, that is 2x square. So, I'll write here 2x square. करेक्ट, नाउ 2x square into this binomial, उसका प्रोडक्ट यहां लिखना होगा, which will be two terms, 2x square into x is 2x cube, same sign, so plus
2x square into 2 is 4x square, different sign, so minus. But after that you have to subtract, so signs of both the terms will change. Ye plus hai to minus ban gaya, ye minus hai to plus ban gaya. Correct? Chali. First term, it will always get eliminated. Now x square, ye plus hai, ye minus hai, different sign, subtract. 4 mein se 3 jayega, 1, 1x square. So you may write simply x square or bada number 4, so that is plus x square. Bring down the rest of the terms, minus 17x plus 30. Okay, you can bring one term at a time as well. Lekin that creates some complications. So bring all the terms back down, okay? Chaliye. Now first term, x square, divided by first term, x, 1x is gone, so that is x. So plus x. Now x into this binomial product yahan likhna hoga. X into x is x square, same sign, plus x into 2 is 2x, plus minus different sign, so product is minus. Now you are going to subtract this product, so for that you will change the sign. Plus x square becomes minus x square, minus 2x becomes plus 2x. Upar wali sign ko bhul jana hai, niche wali sign ko dhyan mein rakhna hai. Plus x square, ye minus x square, ye minus 17, ye plus 2, different sign, so subtract. So 17 mein se 2 jayega, to 15, like terms karne ke liye x, and then 17 is bigger number carrying minus sign, so the simplification is minus 15x. Alright, bring down that term, plus 30. After bringing down the rest of the terms, yes, this binomial into what? Wo janne ke liye 15, the first term minus 15x, upon first term that is x, so you got minus 15. Chaliye, boliye, 15 into x is 15x with different signs, so minus, 15 twos are 30, and same signs, minus, minus, so that becomes plus, but after that we are going to subtract, so signs will change, a plus, a minus, minus 15x plus 15x plus 30, minus 30, 0, mil gaya, correct? Thus, P of x is equal to a divisor, which is a factor, into quotient, that is 2x square plus x minus 15. ये p of x ही है ना, उसके दो फैक्टर मिल गए, x minus 2 and this quadratic polynomial. Oh children, now this is a quadratic polynomial. So step 1 और step 2 करेंगे. Step 1 क्या है? Yes, the leading coefficient 2 और constant term minus 15. So that gives me minus 30. Pairs of factors, direct लिख दे हम लोग. Okay, I'll write here. 1 into 30, 2 into 15, 3 into 10, and then 5 into 6. And the product is negative. So you have to see the difference. Difference हमें 1 का ही चाहिए. Middle term का coefficient देखो, 1. So this pair of factor gives you difference of 1. Middle term के sign plus, बड़े factor को बड़े give दे दो plus. Now ये दोनों का product negative. So both the factors should carry opposite sign, different sign. If 6 is carrying positive sign, 5 has to carry negative sign. And you can't write directly because coefficient of x square is not 1. So, ye pehla factor x minus 2. Use larger bracket, ye first term 2x square, ye last term minus 15. Middle term ko hum split karne wale hai, kaisa hai? Minus 5x plus 6x. Then apply 2 plus 2. So, first factor as it is x minus 2, large bracket, first two term mein x common hai, bracket mein aayega 2x, sign minus or 5, next two terms mein plus sign hai, or 3 common hai, 3 twos are 6 or into x, sign remains the same, minus 3 5s are 15, yes you got it, so first as it is x minus 2, or ye mein se 2x minus 5 is common, alright, and then the other factor is, jo red mein hai, x plus 3, dekha, neither x plus 1 nor x minus 1 is a factor, aur ye linear hai, degree 1, ye bhi linear 1, 1, 1, 1, 3, total 3 cubic polynomial ka, alright children, I hope you have understood children, sure, okay, now we'll see the synthetic division method. उसको भी बहुत कामली हम देखने वाले हैं, ओके चलिए ऐसे एक लाइन करते हैं हम लोग, करेक्ट, फिर थोड़ा स्पेस छोड़ दो, अच्छा सा स्पेस छोड़ दो और डबल लाइन कर दो ऐसे ही,
ओके नाउ बी केयरफुल, यहां मैं लिखने वाला हूं ओके, एंड एक वर्टिकल लाइन भी आपको ड्रॉ करना है। चल नाउ चिल्ड्रन प्लीज बी केयरफुल, इट्स अ पॉलीनोमियल विद डिग्री 3। सो पहला मैंने लिखा एक्स क्यूब, फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखते जाओ एक्स स्क्वायर एक्स, और फिर लिखो कॉन्स्टेंट, उसके नीचे उसके कोएफिशिएंट लिखो, एक्स क्यूब का कोएफिशिएंट 2, एक्स स्क्वायर का -3, एक्स का -17 और कॉन्स्टेंट का 30। ऑलराइट, लीडिंग कोएफिशिएंट 2 है, उसके नीचे आपको 0 लिख ही देना है। ऑलराइट ओके, और यहां आपको डिग्री 3 था, एक डिग्री कम कर दो, एक्स क्यूब था तो एक्स स्क्वायर, फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखो एक्स स्क्वायर एक्स और कॉन्स्टेंट। ओके ओके, नाउ यू नो एक्स माइनस 2 इज अ फैक्टर, वो तो आपको ट्रायल एरर मेथड से लाना ही है। एक्स माइनस 2 इज अ फैक्टर, सो यू हैव टू टेक एक्स इज इक्वल टू प्लस 2, यू हैव टू टेक एक्स इक्वल टू प्लस 2। ऑलराइट, ऑपोजिट साइन से लो अपॉन 1, क्योंकि इसका कोएफिशिएंट 1 है, सो प्लस 2 अपॉन 1 दैट इज 2 ओनली। ओके, स्टार्ट कीजिए, वर्टिकल आपको सम करना है, 2 प्लस 0 2, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करना है ये 2 के साथ, जो भी सम आया मल्टीप्लाई विद दिस 2, 2 2s आर 4, दैट प्रोडक्ट इज 4 एंड प्लस 4, दैट यू विल राइट बिलो द नेक्स्ट कोएफिशिएंट प्लस 4। नाउ वर्टिकली दो नंबर मिल गए, उसका सम करो, राइट डिफरेंस साइन, सो सबट्रैक्ट करेंगे सो 1, और बड़ा प्लस सो प्लस, सो व्हाट इज द सम ऑफ -3 एंड 4, 1। नाउ दिस सम व्हाटएवर यू गेट हैज टू बी मल्टीप्लाइड विद 2, 1 2s आर 2, ऑलराइट, द प्रोडक्ट इज प्लस 2 राइट बिलो द नेक्स्ट कोएफिशिएंट दैट इज प्लस 2। नाउ वर्टिकली दो नंबर मिल गए, फाइंड द सम, डिफरेंस साइन, सो सबट्रैक्ट, 17 में से 2 जाएगा तो 15, एंड बड़ा नंबर माइनस, सो -15। ये दोनों का प्रोडक्ट कीजिए, नाउ 15 2s आर 30 और डिफरेंस साइन, सो माइनस, अब इसका सम कीजिए दैट इज 0, 0 ही आना चाहिए एंड कट ऑफ, 0 नहीं आया तो यू कैन से एक्स माइनस 2 इज नॉट अ फैक्टर। ऑलराइट, चलिए, सो यू गॉट दैट, फिनिश्ड, हो गई बात। 10 पी ऑफ एक्स, पहला फैक्टर है एक्स माइनस 2 और दूसरा फैक्टर 2x स्क्वायर प्लस 1x और -15, 2x स्क्वायर प्लस 1x जो भी साइन हो, और ये कॉन्स्टेंट टर्म -15, और फिर ये तो मैंने किया, कैसे करते हैं वो देखा हमने, सो आई एम राइटिंग डायरेक्टली यूजिंग फ्यू स्टेप्स, दैट इज x माइनस 2, एंड फॉर दिस थोड़ा मेहनत करना पड़ा, दोनों स्टेप कंप्लीटली करने पड़े। ऑलराइट, सो 2x माइनस 5 और x प्लस 3, सो दीज आर द फैक्टर्स ऑफ क्यूबिक पॉलीनोमियल। इज दैट क्लियर चिल्ड्रन? श्योर, गुड। ऑलराइट चिल्ड्रन, प्रोसीडिंग फर्दर विल बी लिटिल बिट क्विकर नाउ, राइट? सो इट्स अ क्यूबिक पॉलीनोमियल इन वेरिएबल y, यस, हम वो x y प्लस 1 या y माइनस 1 कौन सा फैक्टर है वो देखते हैं, सो y क्यूब y स्क्वायर y एंड कॉन्स्टेंट मैंने लिख दिया। नाउ इसका कोएफिशिएंट है 1, y स्क्वायर का कोएफिशिएंट -6, y का कोएफिशिएंट 11 और इसका -6। अब टोटल कर लीजिए सबका, टोटल कर लीजिए, पॉजिटिव टर्म्स 12, नेगेटिव टर्म्स -12, दैट इज इक्वल टू 0, सो x -1 इज अ फैक्टर। ऑलराइट, सो वी स्टार्ट, p ऑफ x हम पहले लिख देते हैं, दैट इज p ऑफ y, एक्चुअली इट्स वेरिएबल y, सो y क्यूब -6y स्क्वायर प्लस 11y -16। ओके, हियर sum of coefficients, if you want you can write sum of coefficients of all the terms is a 0, therefore y minus, not x but y, variable is y, so y minus 1 is a factor of p of y। चलिए हम divide करते हैं y minus 1 से, y क्यूब ऑल टर्म्स आर प्रेजेंट हियर, 6y स्क्वायर प्लस 11y -6 डिवाइड बाय y -1। नाउ आई विल बी लिटिल बिट क्विकर, फर्स्ट टर्म डिवाइड बाय फर्स्ट टर्म दैट इज y स्क्वायर, y स्क्वायर इनटू y इज y क्यूब,
y square into 1 is y square with different signs. Now subtract karo, ye minus, ye plus. This gets eliminated. Ye different signs hai, so subtract karo. 6 mein se 1 jaye to 5, 5y square aur 6 bada hai, minus. Bring down the rest two terms, plus 11y, minus 6. Now, first term divide by first term, minus 5y square divide by y. That gives me minus 5y. Minus 5y into y, 5y square with different signs. 5y into 1, 5y with same sign, so plus. Now we are going to subtract, so signs change, a plus, a minus. This is gone. Different sign subtract karo, 11 mein se 5 jayega, to 6, 6y, bada 11, so plus or minus 6. Bring down that term, after that divide, 6y divide by y will be plus 6, 6 into y is 6y, plus sign, 6 into 1 is 6, different signs, minus, minus or plus. This is gone, 0. Alright, thus, now you got the factors, do factor mile, this is quadratic one and you will be able to write directly. Thus, P of y is equal to y minus 1, that is first factor, and the second factor, it's quadratic one, y square minus 5y plus 6. Alright, और इसके factors आपको direct मिलने वाले है, because coefficient of first term is 1, ये coefficient of first term 1 है, तो उसका हम एडवांटेज लेंगे. चल पहला स्टेप 1, कोएफिशिएंट लीडिंग कोएफिशिएंट 1, 1 into 6 दैट इज 6 और पॉजिटिव 6 और पेयर्स ऑफ फैक्टर्स ऑफ 6 1 6 सी चिल्ड्रन इफ यू डोंट नो दिस इसी चैप्टर का फैक्टराइजेशन ऑफ क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल देख लेना प्लीज 2 3 सो यू गॉट टू पेयर्स ऑफ फैक्टर्स प्रोडक्ट पॉजिटिव है सम देखना है द सम रिक्वायर्ड इज 5 और ये रहा पेयर मिडल टर्म नेगेटिव है सो बड़ा नेगेटिव ये दोनों का प्रोडक्ट पॉजिटिव होना चाहिए सो दोनों की साइन सेम होनी चाहिए सो 3 माइनस है तो 2 भी माइनस एंड यू कैन राइट डायरेक्टली क्या है y स्क्वायर उसका स्क्वायर रूट y सो फर्स्ट टर्म y लिख दीजिए परफेक्ट स्क्वायर है बिकॉज कोएफिशिएंट इज 1 सो y y और सेकंड टर्म माइनस 2 और यहां माइनस 3 सो दीज आर द फैक्टर्स ऑफ दिस पॉलीनोमियल यू कैन राइट दिस डायरेक्टली या तो फिर आप मिडल टर्म स्प्लिट करो चिल्ड्रन जब आप 10th में आओगे दैट टाइम इफ यू वांट यू डू डायरेक्टली दिस ईयर आप सिर्फ ऐसे मिडल टर्म को स्प्लिट कीजिए माइनस वाई स्क्वायर माइनस टू वाई माइनस थ्री वाई प्लस सिक्स एंड देन अप्लाई टू प्लस टू इज दैट क्लियर चिल्ड्रन चलिए गुड अब सिंथेटिक डिविजन मैथड ऑल राइट वन ऑफ द बॉय कॉल मी कपल ऑफ टाइम्स आस्किंग मी डिफरेंट क्वेश्चन ऑल राइट फर्स्ट ही सेड सर बाई विच मेथड वी हैव टू डू दिस ओके द होमवर्क चिल्ड्रन बाई एनी मेथड यू कैन डू एज आई सेड दिस इज कॉल्ड सिंथेटिक डिविजन मेथड यू रेयरली यूज चिल्ड्रन फॉर कॉम्पिटिटिव एग्जाम यू कैन डू दिस और नेक्स्ट ईयर इन 10th स्टैंडर्ड यू कैन डू दिस सो यू हैव मोर प्रैक्टिस ऑफ दिस मैथड इंस्टेड ऑफ दिस बट डोंट फॉरगेट दिस मैथड सो आप एक सम ये मेथड से करते हो तो दूसरा सम ये मेथड से करो Now this synthetic division method is very fruitful when the degree increases. If the degree of the polynomial is 3, this method is okay. But 3 ke upar jayenge, to 2 times division karna padega. And that will be very tough. Okay children? Chaliye. Dekhte hain. Synthetic division method. y cube, y square, y and constant. Alright, coefficient of y cube is 1, coefficient of y square is minus 6, that of y is 11 and constant term is minus 6. Alright, we already know x minus 1 is a factor. So here you will take x is equal to minus 1 ki jagah pe plus 1. Alright, and you will start by putting 0 below the leading coefficient 1. Jo y cube ka coefficient hai. उसको लीडिंग कोएफिशिएंट कहते हैं हियर आप डिसेंडिंग ऑर्डर में कर दीजिए y क्यूब के बाद नेक्स्ट y स्क्वायर y और यहां कांस्टेंट ऑलराइट चलिए व्हाट इज द सम 1 प्लस 0 1 1 इनटू 1 1 डिफरेंट साइन सबट्रैक्ट करेंगे 5 माइनस 5 वन जा 5 डिफरेंट साइन माइनस डिफरेंट साइन सबट्रैक्ट करेंगे 6 और प्लस 6 6 वन जा 6 और डिफरेंट साइन सबट्रैक्ट करेंगे तो 0 और कट कीजिए 10
this not y, this is y minus 1, not x, y minus 1, right? Y. चलिए, thus p of y that is equal to पहला फैक्टर ये y minus 1 और दूसरा फैक्टर coefficient of y square 1, so you can write simply y. Y square. Coefficient of y is minus 5, so write minus 5y and constant term is plus 6. और फिर इसका फैक्टर जैसे हमने यहां किया कर सकते हैं, that is y minus 1 into y minus 2 into y minus 3. So that is how you can do it. Clear children? चलिए, now we are going to see factorization of biquadratic polynomial. देखा, degree 4 वाला है, ये थोड़ा लंबा चलेगा, दो बार division करना पड़ेगा. Alright, so देखते हैं, पहले x raised to 4, x cube, x square, x and constant. Okay, coefficients लिखते हैं, 1, 2, minus 13, minus 14 और 24. Positives का total 24 and 2, 26 and 27. Negatives का total 27 और minus, so 0. So x minus 1 is a factor. X minus 1 is a factor of this. Okay, so children, p of x लिख देता हूं पहले. That is x raised to 4 plus 2x cube minus 13x square minus 14x, all terms are present, plus 24. Here, sum of coefficients, short mein likh do, is equal to 0. Hence, variable is x, x minus 1 is a factor of p of x. Chaliye, x minus 1 se divide kariye. X raised to 4 plus 2x cube minus 13x square minus 14x plus 24 divided by x minus 1 because that is the factor. X raised to 4 divided by x, that gives me x cube. X cube into x, x raised to 4, x cube into 1, x cube and different sign. So minus, now subtract karo, so change the sign, ye minus, ye plus, this is gone, plus or plus, so total kariye. 2 and 1, 3, 3x cube and bada plus, so plus, bring down rest of the terms, minus 13x square, minus 14x, plus 24. Now first term divide by first term, 3x cube divide by x, that will be plus 3x square, 3x square into x is 3x cube, same sign, plus 3x square into 1 is 3x square, different sign, so minus, after that you are going to subtract, so change the signs, correct, this cancels. ये नेगेटिव ये पॉजिटिव, सो सब्ट्रैक्ट करना होगा, 13 में से 10 जाए तो, सॉरी 13 में से 3 जाए तो 10, 10 एक्स स्क्वायर डिफरेंट साइंस, सो सॉरी बड़ा नंबर माइनस, माइनस 10 एक्स स्क्वायर और माइनस 14 एक्स प्लस 24. ऑलराइट, फर्स्ट टर्म डिवाइड बाय फर्स्ट टर्म, दैट विल गिव यू माइनस 10 एक्स, माइनस 10 एक्स इंटू एक्स विल बी माइनस 10 एक्स स्क्वायर, माइनस 10 एक्स इंटू माइनस 1 विल बी प्लस 10 एक्स, देन यू आर गोइंग टू सब्ट्रैक्ट. So signs will change, plus and minus. So this is gone. Ye same sign. So total 24x or bada minus. And next term is plus 24. Minus 24x upon x is minus 24. Product karoge to minus 24x or minus minus plus 24. Ye plus, ye minus. Negative, positive, positive, negative, zero. Thus, p of x is equal to फैक्टर x माइनस 1 और दूसरा फैक्टर x क्यूब माइनस सॉरी प्लस 3x स्क्वायर माइनस 10x माइनस 24. चिल्ड्रन, अभी ये क्यूबिक पॉलिनोमियल है, सो फिर से ये काम करना पड़ेगा, फिर से ये काम करना पड़ेगा. ऑलराइट, इसको कहे रिजल्ट 1, इसको कहे रिजल्ट 1. तो पहले रिजल्ट 1 में से आपको देखना पड़ेगा x प्लस 1 या x माइनस 1 बाय डिफॉल्ट फैक्टर है क्या. तो x क्यूब, x स्क्वायर, x और कांस्टेंट. x क्यूब का कोएफिशिएंट 1, x स्क्वायर का प्लस 3, x का माइनस 10 और इसका माइनस 24. ऑलराइट, सम कीजिए, ये प्लस 4, ये माइनस 34, सो यू विल गेट माइनस 30 विच इज नॉट इक्वल टू 0. अच्छा, अब ऑड के ले लो, ये ऑड के डिफरेंस साइन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो माइनस 9,
और इवन के ले लो, डिफरेंस साइन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 21 और माइनस, दैट इज ऑल्सो नॉट इक्वल. सो नाइदर x प्लस वन नॉ x माइनस वन इज अ फैक्टर. चिल्ड्रन अब लेट मी टेल यू वन थिंग, जो भी फैक्टराइजेशन सम आएंगे ना चिल्ड्रन, उसमें सारे फैक्टर्स आपको मिलते रहेंगे, इसके भी आगे फैक्टर्स मिलते रहेंगे, लेकिन ये सम मैंने ऐसा दिया है तो अब ट्रायल एंड एरर मेथड करना पड़ेगा. इसका कोएफिशिएंट 1 और कांस्टेंट 24, सो माइनस 24, प्रोडक्ट इज 24, तो उसके पेयर्स ऑफ फैक्टर्स 124, 212, 3, 8, 4, 6, 4, ओके दैट्स इट. सो 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 और 24, और प्लस ओ माइनस 1 उसका तो हमने चेक कर लिया यहां नहीं है, प्लस ओ माइनस 2, प्लस ओ माइनस 3, प्लस ओ माइनस 4, प्लस ओ माइनस 6, प्लस ओ माइनस 8, प्लस ओ माइनस 12 और प्लस ओ माइनस 24. चिल्ड्रन आई एम नॉट गोइंग टू चेक, ओके दो चेक कर लेते हैं, पी ऑफ 2 लेते हैं पहले, सो दैट इज 2 raised to 4 माइनस सॉरी प्लस 2 into 2 cube minus 13 into 2 square minus 14 into 2 plus 24, 2 raised to 4 is 16, ये भी 16 होगा, ये 40 और 52 होगा, ये माइनस 28 और प्लस 24, ये पॉजिटिव का टोटल 30, 40 और 56 और नेगेटिव का टोटल 70 और 80 विथ माइनस साइन, सो दिस इज माइनस 24 विच इज नॉट इक्वल टू जीरो. आप पी ऑफ माइनस 2 ट्राई कीजिए, नॉट इक्वल टू जीरो, पी ऑफ प्लस 3 ट्राई कीजिए, नॉट इक्वल टू जीरो, पी ऑफ माइनस 3 ट्राई कीजिए, नॉट इक्वल टू जीरो, पी ऑफ 4 ट्राई कीजिए, नॉट इक्वल टू जीरो, पी ऑफ माइनस 4 ट्राई कीजिए, नॉट इक्वल टू जीरो, पी ऑफ 6 ट्राई कीजिए, नॉट इक्वल टू जीरो, पी ऑफ माइनस 6 ट्राई कीजिए, नॉट इक्वल टू जीरो. ऑलराइट, यहां तक आएगा नॉट इक्वल टू जीरो, उसका मतलब कि ये फर्दर फैक्टराइज नहीं हो सकता है. बट चिल्ड्रन डोंट वरी, आपको जो सम्स मिलेंगे ना उसमें इसका आगे फैक्टर मिलेगा मिलेगा मिलेगा. ऑलराइट, इज दैट क्लियर? लेट्स सी द नेक्स्ट वन चिल्ड्रन. यस इट्स अ ओ चिल्ड्रन, इट इज द सेम वन, इट इज द सेम वन. ऑलराइट, बट सिंथेटिक डिविजन मैथड, सिंथेटिक डिविजन मैथड. ऑलराइट, आई विल नॉट डू सिंथेटिक डिविजन मैथड हियर, क्योंकि नेक्स्ट वन, क्योंकि आगे फैक्टर नहीं मिल रहा है तो एक ही बार डिवाइड करना पड़ा ना. ऑलराइट, सो ये भी एक ही बार सिंथेटिकली डिवाइड करना पड़ेगा. तो आई विल टेक द नेक्स्ट वन, फोर्थ वन, ओके, उसमें दोनों मैथड करेंगे. होप यहां चार फैक्टर मिलेंगे, डिग्री 4 है तो चार फैक्टर होने चाहिए ना लिनियर. चलिए देखते हैं आइदर x प्लस 1 या x माइनस 1 फैक्टर है कि नहीं, चेक कर लेते हैं. x स्क्वायर, x और कांस्टेंट, ओके, कोएफिशिएंट ऑफ x रेस टू 4 इज 2, इसका 1, यहां माइनस 14 है, माइनस 19 है और माइनस 6 है. सम करो, ये प्लस 3 होगा और ये तो माइनस 20 और माइनस 39, सो माइनस 36 विच इज नॉट इक्वल टू 0, सो x माइनस 1 इज नॉट अ फैक्टर. ऑल राइट, नाउ इट्स इंटरेस्टिंग, दिस इज डिग्री 4, तो एक एक छोड़ के चलो, डिग्री 2 और कॉन्स्टेंट इनके टोटल लो, डिफरेंट साइंस, सो दैट इज माइनस 20 और माइनस 20 में से दो निकाल दो, सो माइनस 18 मिला. ऑल राइट, अब ऑड टर्म्स दो ही है, ये दो है, माइनस 19 और प्लस 1, दैट इज माइनस 18, आपको इक्वल मिला. ऑल राइट, चलिए, सो एक्स प्लस 1 इज अ फैक्टर. सम ऑफ कोएफिशिएंट्स ऑफ टर्म्स विथ इवन पावर्स इज इक्वल टू सम ऑफ कोएफिशिएंट्स ऑफ टर्म्स विथ ऑड पावर्स. ओके, सो चिल्ड्रन पहले तो मैं पी ऑफ एक्स लिख दूं, वेरिएबल एक्स है, 2x raised to 4 प्लस एक्स क्यूब माइनस 14x square माइनस 19x माइनस 6. ऑल राइट, हियर sum of coefficients of terms with even powers is equal to sum of coefficients of terms with
odd powers, and that is equal to minus 18. Therefore, x plus 1 is a factor of p of x. बस फैक्टर पता चल गया, डिवाइड कर लो. दिस इज 2x^4 प्लस x³ माइनस 14x² माइनस 19x माइनस 6. और x प्लस 1 इज अ फैक्टर. 2x^4 डिवाइड बाय x 2x³. सो 2x^4 और ये प्लस 2x² साइंस विल चेंज. माइनस माइनस ये ऑपोजिट हो गया, ये डिफरेंट साइन. टू में से वन जाएगा तो वन, वन एक्स स्क्वायर बड़ा टू विथ माइनस साइन. ब्रिंग डाउन रेस्ट ऑफ द टर्म्स. ऑलराइट, नाउ फर्स्ट टर्म डिवाइड बाय फर्स्ट टर्म इज माइनस एक्स. माइनस एक्स स्क्वायर डिवाइड बाय एक्स माइनस एक्स. माइनस एक्स स्क्वायर और माइनस एक्स. चिल्ड्रन कुछ गड़बड़ किया हमने. 2x³, दिस इज x³, सो दिस इज x³, दिस इज x³, सो दिस विल बी x² माइनस x³ डिवाइड बाय x विल बी x² ऑलराइट. ने x² इनटू 1 इज माइनस x². नाउ यू सबट्रैक्ट, प्लस प्लस, दिस कैंसल्स. ये नेगेटिव ये पॉजिटिव, डिफरेंट साइन. सबट्रैक्ट करो, 14 में से 1 जाएगा 13, 13x² बड़ा माइनस माइनस 19x माइनस 6. नाउ फर्स्ट टर्म डिवाइड बाय फर्स्ट टर्म गिव्स यू माइनस 13x. माइनस 13x इनटू दिस विल बी माइनस 13x² माइनस 13x इनटू 1 इज माइनस 13x. ये प्लस, ये प्लस, ये गया, डिफरेंट साइन. 6 और माइनस 6x और माइनस 6. नेक्स्ट टर्म माइनस 6x डिवाइड बाय x इज माइनस 6, सो दैट गिव्स मी माइनस 6x माइनस 6 प्लस प्लस, दिस कैंसल्स एंड दैट इज इक्वल टू 0. दस p ऑफ x इज इक्वल टू उसका पहला फैक्टर x प्लस 1 इंटू दूसरा फैक्टर 2x³ माइनस x² माइनस 13x माइनस 6. अब नाउ दिस इज क्यूबिक पॉलीनोमियल, सो फिर से काम करना पड़ेगा. ऑलराइट, आई विल राइट हियर x³ x² x एंड कांस्टेंट, क्योंकि x³ से शुरू हुआ. इसका कोएफिशिएंट 2, इसका माइनस 1, इसका माइनस 13 और इसका माइनस 6. सो सम तो 0 नहीं होने वाला है, और ऑड का माइनस 11 और इवन का माइनस 7. आई एम सॉरी चिल्ड्रन, अनफॉर्चुनेटली ये भी आगे काम बढ़ने वाला नहीं है. ओके, नाइदर x प्लस 1 नॉर x माइनस 1 इज अ फैक्टर, लेकिन ट्रायल और एरर मेथड से शायद हो सकेगा आगे, शायद हो सकेगा आगे, क्योंकि इसमें मैंने 3 फैक्टर्स दिए होंगे. ऑलराइट, देखते हैं, क्योंकि एक लीनियर आएगा और एक क्वाड्रेटिक आएगा. क्वाड्रेटिक फर्दर फैक्टराइज नहीं होगा इसका. अब ट्रायल एंड एरर मेथड तो पेंसिल से ही करना पड़ेगा. 2 और 6, 12, उसके फैक्टर्स है 1, 2, 3, 4, 6 और 12. प्लस और माइनस 2 से ट्राई करते हैं. पी ऑफ 2, ऑलराइट, 2 इंटू 2 क्यूब माइनस 2 स्क्वायर माइनस 13 इंटू 2 माइनस 6, 8, 8 2 16 माइनस 4 माइनस 26 माइनस 6. ये 0 नहीं आने वाला है. चलो p ऑफ माइनस 2 लेते हैं. 2 ट्राई किया, अब माइनस 2. यहां भी प्लस और माइनस 3 ट्राई करना पड़ेगा, प्लस और माइनस 4. होप जल्दी से आ जाए. ये माइनस 2 क्यूब माइनस 2 स्क्वायर माइनस 13 इंटू माइनस 2 और माइनस 6. ये तो नेगेटिव ही आएगा, माइनस 8. 8 2 16 विथ माइनस 9. ये पॉजिटिव हो जाएगा लेकिन ये माइनस बना रहेगा. 4, 13 टू जा प्लस 26 और ये माइनस 26. माइनस का टोटल, ओ थैंक गॉड चिल्ड्रन, 0 आ गया, 0 आ गया. पी ऑफ माइनस 2 इज 0, सो यू कैन राइट अपॉन 1. पहले अपना वेरिएबल x लिख दो, अपॉन 1 ये जो नीचे है उसका कोएफिशिएंट, और इसका अपोजिट ले लो प्लस 2. सो x प्लस 2 इज अ फैक्टर. 1 तो समझ लेते हैं. सो x प्लस 2 इज अ फैक्टर. p ऑफ माइनस 2 इक्वल टू 0 आया. ओके, सेकंड ट्रायल में आया, फर्स्ट में एरर आया, तो वी ट्राइड नेक्स्ट वन एंड वी सक्सीडेड दैट. ओके, सो हियर p ऑफ माइनस 2 इक्वल टू 0, देयरफॉर x प्लस 2 इज अ फैक्टर ऑफ ये वाला 2x³ माइनस x² माइनस 13x माइनस 6. सो डिवाइड कर लो, 2x³ माइनस x² माइनस 13x
माइनस सिक्स. चिल्ड्रन ऐसा नहीं आएगा, आई एम टेलिंग यू, आइदर एक्स प्लस वन या एक्स माइनस वन वुड बी अ फैक्टर, सो नॉट टू वरी. एक्स प्लस टू, मेरी जिम्मेदारी है एज अ टीचर टू टीच यू ऑल दिस. टू एक्स क्यूब डिवाइड बाय एक्स, टू एक्स स्क्वायर, टू एक्स स्क्वायर इंटू एक्स इज टू एक्स क्यूब डिफरेंट सेम साइन प्लस, टू एक्स स्क्वायर इंटू टू इज फोर एक्स स्क्वायर सेम साइन प्लस. नाउ दिस इज माइनस माइनस, ये कैंसिल, सेम साइन, सो फाइव फाइव एक्स स्क्वायर और माइनस थर्टीन एक्स और माइनस सिक्स. ओके, माइनस फाइव एक्स, माइनस फाइव एक्स स्क्वायर और माइनस टेन एक्स, ये प्लस ये भी प्लस, ये डिफरेंस साइन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो थ्री एक्स विथ माइनस साइन और माइनस सिक्स. थ्री एक्स डिवाइड बाई एक्स इज माइनस थ्री. ओके, माइनस थ्री एक्स और माइनस सिक्स, प्लस प्लस, ये भी कैंसिल, ये भी कैंसिल, जीरो. ऑल राइट, दस देयरफॉर बाय वन वी हैव ये पी ऑफ एक्स, उसका पहला फैक्टर है एक्स प्लस वन और इसके दो फैक्टर्स मिले एक्स प्लस टू और ये क्वाड्रेटिक टू एक्स स्क्वायर माइनस फाइव एक्स माइनस थ्री. ओ चिल्ड्रन, क्वाड्रेटिक का भी आगे मिल रहा है, ये टू इंटू थ्री सिक्स विथ नेगेटिव साइन और पेयर ऑफ फैक्टर वन टू जा वन सिक्स जा एंड टू थ्री जा, प्रोडक्ट इज नेगेटिव. ओ चेक आउट चेक आउट चेक आउट. ऑल राइट, नेगेटिव तो डिफरेंस लेना है तो डिफरेंस इज फाइव, फाइव चाहिए हमें, सो ये बड़ा माइनस और ये प्लस, सो बट यू कांट राइट डायरेक्टली. एक्स प्लस वन एज इट इज, एक्स प्लस टू एज इट इज और ये लार्ज ब्रैकेट में फर्स्ट टर्म टू एक्स स्क्वायर, लास्ट टर्म माइनस थ्री, मिडल टर्म विल बी प्लस एक्स माइनस सिक्स एक्स. टू प्लस टू, वॉट इज कॉमन हियर, एक्स इज कॉमन, ब्रैकेट में टू एक्स प्लस वन. वॉट इज कॉमन हियर, माइनस थ्री इज कॉमन, ब्रैकेट में टू एक्स, ये माइनस की वजह से साइन चेंज होगा, प्लस वन, दैट्स इट. और ये तो है ही एक्स प्लस वन इंटू एक्स प्लस टू, सो दैट इज इक्वल टू पहला फैक्टर एक्स प्लस वन, दूसरा फैक्टर एक्स प्लस टू, तीसरा फैक्टर टू एक्स प्लस वन और चौथा फैक्टर एक्स माइनस थ्री. देखो हमारे पास शॉर्ट ट्रिक एक्स प्लस वन के लिए, ये तीन के लिए नहीं है, दैट्स व्हाई इट बिकेम डिफिकल्ट हियर. क्लियर चिल्ड्रन? ओके, यहां हमको सिंथेटिक डिविजन मेथड वुड बी बेटर, बट फॉर दैट एक्स प्लस वन या एक्स माइनस वन फैक्टर होना ही चाहिए. ओके चिल्ड्रन, चिल्ड्रन नाउ सेम सम बट वेल we are going to see synthetic division method. और यहां दो बार करना पड़ेगा, we'll have to do it twice. Children, we have already seen here, इसका x plus 1 factor है, पहला factor x plus 1. So I'm writing x plus 1. So यहां लिखना पड़ेगा x equal to minus 1. Then the coefficient, I mean powers, x raise to 4, x cube, x square, x and then we write constant. Then we write the coefficients underneath. 2 is the coefficient of x raise to 4. Then 1, minus 14, minus 19 and constant term is minus 6. We start by putting 0. Yeah, is yahan hum descending order mein likh denge. Degree 4 hai, toh yahan ek kam karke. X cube, phir x square, x and constant. Chali. Now this total is 2, okay, and the product is minus 2. This total is minus 1 and the product minus minus plus 1. This total is minus 13 and product is plus 13. So this sum is minus 6 and the product is plus 6. Wo 0 aana hi chahiye. Alright, okay children, chaliye, now be careful. Hame aage badhna hai to cubic polynomial mila. Alright, so hame ये काम होगा, ये लाइन वाला काम होगा, एक्स रेस टू फोर वाला यहां एक्स क्यूब होगा, उसके नीचे कोएफिशिएंट्स भी आ गए उसके, और मुझे यहां एक जीरो रखना पड़ेगा लीडिंग कोएफिशिएंट के नीचे और ये डबल लाइन करनी पड़ेगी और एक और डिग्री निकाल के, क्यूब है तो एक्स स्क्वायर फिर एक्स एंड कॉन्स्टेंट. अब प्रॉब्लम ये है कि इसका जो हमें आया टू एक्स क्यूब माइनस एक्स स्क्वायर माइनस थर्टीन एक्स माइनस सिक्स, उसका एक्स प्लस वन या एक्स माइनस वन फैक्टर है क्या? जनरली होगा, लेकिन यहां नहीं हुआ, हमारा बैड लक,
हमने बहुत मेहनत की तब पता चला कि x प्लस टू इज अ फैक्टर, तो आपको यहां लिख देना होगा कि x प्लस टू इज अ फैक्टर. सो हियर यू विल टेक x इक्वल टू माइनस टू. अब वर्टिकल सम टू, टू टू जा फोर विथ माइनस साइन, माइनस सेम साइन, टोटल फाइव विथ माइनस, टू फाइव जा टेन सेम साइन प्लस, टोटल माइनस थ्री आएगा प्रोडक्ट, प्लस सिक्स आएगा और ये जीरो हो गया. ओके अब बड़ा मजा है यहां. दस दस पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू, पहला फैक्टर है एक्स प्लस वन और दूसरा फैक्टर यस टू एक्स क्यूब यस माइनस एक्स स्क्वायर माइनस थर्टीन एक्स और माइनस सिक्स दैट इज इक्वल टू एक्स प्लस वन. अब इसका इसका यहां है पहला फैक्टर ये है x प्लस टू, इसका पहला फैक्टर x प्लस टू और दूसरा टू एक्स स्क्वायर माइनस फाइव एक्स एंड माइनस थ्री जो कांस्टेंट है थ्री टू जा सिक्स वो तो हमने निकाला राइट. x प्लस वन इंटू एक्स प्लस टू इसका जो क्वाड्रेटिक का काम करते हैं टू एक्स प्लस वन, टू एक्स प्लस वन और x माइनस थ्री. ऑलराइट अंडरस्टूड चिल्ड्रन? ऑलराइट चिल्ड्रन लेट्स सी नाउ दिस इज डिफरेंट टाइप, इट्स अ क्यूबिक पॉलीनोमियल चिल्ड्रन. ओके एंड वन ऑफ द फैक्टर इज गिवन टू यू, तो ऐसा प्रॉब्लम नहीं आएगा जो हमको पता नहीं x प्लस वन या x माइनस वन. x प्लस वन या x माइनस वन इज नॉट अ फैक्टर ऑफ दिस पॉलीनोमियल, दैट्स व्हाई दे हेल्प यू बाय गिविंग हिंट कि x प्लस नाइन इज अ फैक्टर. तो हमारा तो काम ही बन गया. ऑलराइट पहले हम p ऑफ x लिख देते हैं, दैट इज x क्यूब प्लस थर्टीन एक्स स्क्वायर प्लस थर्टी वन एक्स माइनस फोर्टी फाइव. ऑलराइट x प्लस नाइन इज अ फैक्टर ऑफ p ऑफ x बाय डेटा, डेटा में ही दिया है. सो स्ट्रेट अवे फाइंड द क्वाड्रेटिक फैक्टर. नाउ उसके लिए डिवीजन करना पड़ेगा, x क्यूब प्लस थर्टीन एक्स स्क्वायर प्लस थर्टी वन एक्स माइनस फोर्टी फाइव. डोंट फॉरगेट x प्लस नाइन इज अ फैक्टर, x क्यूब डिवाइड बाय x दैट इज x स्क्वायर, x स्क्वायर इंटू x इज x स्क्वायर, x स्क्वायर इंटू नाइन इज नाइन एक्स, x क्यूब एंड दिस इज नाइन एक्स स्क्वायर. ओके एंड प्लस साइन. नाउ सब्ट्रैक्ट, सो माइनस माइनस ये तो गया, डिफरेंस साइन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फोर फोर एक्स स्क्वायर और बड़ा थर्टीन है सो प्लस प्लस थर्टी वन एक्स माइनस फोर्टी फाइव. नाउ फर्स्ट टर्म 4x square divide by x, that is plus 4x, 4x square, 4x into x, 4x square, 4x into 9, 36x with plus sign. And now, you have to subtract. So, this is gone. Different signs, subtract karo. Alright, ye positive hai, ye negative hai. So, 5x or minus 5x and next term is minus 45. Now, first term divide by first term is minus 5. 5 minus 5x or 9 5 is 45 with minus sign. Change the sign plus plus minus 5x plus 5x minus 45 plus 45 and that is 0. Thus, boliye p of x is equal to, yes, x plus 9 is the first factor. Second factor is x square plus 4x minus 5. If we have factors, we'll be able to write directly because coefficient of first term is 1. 1 into minus 5, that is minus 5. So, 5 ka factor, pair of factor ek hi hai. Aur product negative. Aur hame chahiye 4. Ye raha 4 difference. Difference 4. Middle term plus, ye plus, ye minus. And you can write directly x plus 9. Aur ye linear factor, dusra linear factor. Ye linear factor ka coefficient kya, variable kya hai? X. X square ka square root x. Yaha bhi x. Dono jagah pe x likh do. और फिर ये है माइनस वन और ये है प्लस वन, सेकेंड टर्म से लिख दो. सो दीज आर द फैक्टर्स. गॉट इट चिल्ड्रन? नाउ सिंथेटिक डिवीजन मेथड. एक्स प्लस नाइन फैक्टर पता ही है, एक्स प्लस नाइन इज अ फैक्टर. So, x is equal to minus 9 lena hoga. X cube, x square, x and constant. Coefficient of this
is 1, 13, 31 and minus 45. How do we start? By putting 0. यहां डिग्री कम कर देते हैं, x क्यूब है तो x स्क्वायर, x और कॉन्स्टेंट. चलो सम 1 प्रोडक्ट माइनस 9, सम 4 प्रोडक्ट माइनस 36, सम माइनस 5 प्रोडक्ट प्लस 45, 0 और निकाल दो. दस x p ऑफ x इज इक्वल टू द फर्स्ट फैक्टर इज x प्लस 9, दूसरा फैक्टर यहां से मिलेगा 1 x square, so that is x square, plus 4 x और minus 5, और उसका फैक्टर आगे हमने निकाला. वी सॉ हियर x minus 1 into x plus 5. और चिल्ड्रन यहां x minus 1 भी फैक्टर था, तो सम ऑफ कोएफिशिएंट 0 दो, 1 plus 13 plus 31 is 45, 45 minus 45 is 0, so sum is 0. But anyway, we were given this factor, तो फिर चेक क्यों करना, right? फैक्टर है ही तो चेक क्यों करना, और ये तो क्यूबिक है, फिर तो हमको सीधा क्वाड्रेटिक मिल जाता है. आर यू गेटिंग मी चिल्ड्रन? आई होप यू ऑल आर फॉलोइंग इट. चलिए नेक्स्ट वन हियर ऑल्सो. ओके चिल्ड्रन, दोनों किया ना हमने. ऑलराइट, नेक्स्ट वन, यस, 3z प्लस 10 इज अ फैक्टर. 3z, ओके, यहां p ऑफ z, पॉलिनोमियल इन वेरिएबल z, is 9z cube minus 27z square minus 100z plus 300. Okay? Chaliye. Now 3z plus 100 is a factor of P of Z by data. So chaliye divide karte hai. Dividend polynomial kya hai? 9z cube minus 27z square माइनस 100z प्लस 300 डिवाइड बाय 3z प्लस 100. यहां साइड पे थोड़ा सा काम करूंगा मैं. क्या 9z क्यूब डिवाइड बाय 3z, ये भी कैंसिल हो रहा है, एंड दिस आउट ऑफ 3 टाइम्स 1 टाइम इज गॉन, सो 3z स्क्वायर. यस, डिस्ट्रीब्यूट करो 3z स्क्वायर इंटू 3z, 9z क्यूब, 3z इंटू 100, 300z स्क्वायर विथ सेम साइन, सो प्लस, ये माइनस, ये माइनस, ये तो गया. नाउ सेम साइन 327 एड करेंगे जेड स्क्वायर विथ माइनस साइन, और माइनस 100z प्लस 300. ओके, वंस अगेन, फर्स्ट माइनस 327z स्क्वायर डिवाइड बाय 3z, एक जेड जाएगा, 3 1 3, ओ दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग, दो डिजिट डायरेक्टली आ, सो यू हैव टू पुट 0, बी केयरफुल. 3 1s are 3, and then you are taking 2 digits directly, so you have to put 0. 3 9s are. So this is minus 109z. Many children write 19 here, and that is a big mistake. Okay. 109 3s are, that is 327, you know it. Z into Z, Z square. And different signs, minus. 109 into this, this is 10900, children. Alright. 10900. यहां कुछ गड़बड़ है चिल्ड्रन, देयर इज समथिंग रॉन्ग हियर. ऑलराइट, समथिंग इज रॉन्ग हियर, क्योंकि ऐसा नहीं आना चाहिए था, ऐसा नहीं आने चाहिए. सो आई विल चेक द क्वेश्चन एंड डू फॉर यू टुमारो. देखते हैं क्या जीरो रिमाइंडर नहीं आने वाला है. यू आर नॉट गोइंग टू गेट रिमाइंडर जीरो. आई विल ट्राई, लेट्स सी. देखते हैं, जेड करेक्ट, दिस इंटू 100 इज 10900 से, एंड डिफरेंट साइन, सो माइनस, ये प्लस, ये प्लस, ये कैंसल, प्लस को माइनस करना होगा, सो 10800 आएगा जेड, और प्लस, और प्लस 300. ये फर्स्ट टर्म 10800z डिवाइड बाय 3z, 3 3s are 9 6s are, और दो, और जेड तो गया, सो दैट इज प्लस 3600. 3600 इंटू दिस विल बी 10800z पॉजिटिव, एंड दिस विल बी 3 6, और कितने जीरो, 4 0, 3 6 और कितने जीरो, 4 0, और प्लस. एक काम कर सकते हैं, आई विल पुट 3 6 और 4 0 यहां लिख दो, करेक्ट, 3 6 और 4 0, सो 3 6 और 4 0, 3 6 एंड 4 0, 3 6 एंड 4 0. नाउ माइनस माइनस, ये भी गया, ये भी गया, 0.
All right. So next factor is this, and this cannot be factorized any further. Anyway, children, this is rather difficult one. I'll check the question. हाँ यहां ये लिख दो तो remainder zero आएगा. Okay, okay. Hope I have not made any mistake in the last one. Okay, children. As I said, we are nearing to the completion of this chapter, but still, I'll be solving the exercise and then conclude the chapter. So see you in the next session. Till then, goodbye. Have a nice day. Be safe from COVID.